ये ऑटो पॉइंट का 3.5 टन का हाइड्रोलिक जैक है जो कि डबल पिस्टन में है। इसका मॉडल नंबर AP35T है। इसे आप कोई भी 4 व्हीलर, ट्रैक्टर, टाटा 407 जैसे गाड़ियों को उठा सकते हैं। आप इस जैक का पावर देख सकते हैं जो टाटा 407 को उठाया है। दोस्तों, अगर आप ये जैक को लेना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट डिस्क्रिप्शन में है।